देखिए, सिंपल एक्सरसाइज से मेरा क्या मतलब था? सिंपल एक्सरसाइज से मेरा मतलब था कि जो लोग बिल्कुल नहीं उठते हैं, वो थोड़ा उठना स्टार्ट कर दीजिए कुर्सी से। अपने आसन पर बैठ जाते हैं और चाय के प्याले पीते रहते हैं, बिल्कुल हिलते ही नहीं हैं। तो थोड़ा हिलना ज़रूरी है, क्योंकि 6 से 10 का जो टाइम होता है, वो कफ का काल होता है। उसमें आपको हिलना होगा, अदरवाइज़ कफ अक्यूमुलेट हो जाएगा आपकी बॉडी में, क्योंकि वो कफ का भी काल है और आप अपनी बॉडी को हिला भी नहीं रहे हैं। तो क्या होगा? कफ उसमें जमा हो जाएगा बॉडी में।